मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं सिपुल सिंह और आप देख रहे हैं टेक्निकल बादशाह। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला जो टेक अपडेट निकल के आता है वो Xiaomi से रिलेटेड है। Xiaomi ने एक टीजर जारी किया है जिसके जरिए ये पता चलता है कि 30 नवंबर को वह एक नया स्मार्टफोन लॉन्च करने जा रहा है जिसे उसने देश का स्मार्टफोन नाम दिया है। दोस्तों, अब देखना ये होगा कि ये कौन सा फोन होता है। लोग जिस हिसाब से अंदाजा लगा रहे हैं उनका मानना है कि ये हो सके तो Redmi का कोई R सीरीज हो सकता है या फिर Redmi Note 5A हो सकता है। तो जो अगला टेक अपडेट के निकल के आता है वो Oppo से रिलेटेड है। दोस्तों, Oppo ने हाल ही में R11s और R11s Plus करके दो स्मार्टफोन निकाले थे और अब वो हो सकता है कि बहुत जल्द R13 निकाल सकता है। अगर उसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो बिल्कुल iPhone X के जैसा देखने में हो सकता है और उस पर नॉच वाली वो स्क्रीन देखने को मिल सकती है। दोस्तों, अगर उसके कैमरे की बात करें तो उसमें फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल सकता है जिसका अपर्चर 1.8 हो सकता है जो काफी बेहतरीन है। दोस्तों, अगर उसके स्क्रीन की बात करें तो 6 इंच का फुल एचडी डिस्प्ले होगा जिसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट मिलेगा। दोस्तों, अगर उसके प्रोसेसर की बात करें तो इस बार कंपनी ने कुछ अलग किया है और उसमें 2.5 गीगाहर्ट्ज का मीडियाटेक का Helio P23 प्रोसेसर यूज किया है जो बहुत ही दमदार है। दोस्तों, अगर इसके रैम रोम की बात करें तो 4 GB का रैम और 32 GB का रोम आपको देखने को मिल सकता है और इसके अगर बैटरी की बात करें तो 3200 mAh हो सकता है। अभी प्रीस के बारे में तो मैं एटलीस्ट नहीं कर सकता कि कितना होगा, लेकिन अब देखना ये है कि इसे किस प्रीस पे लॉन्च किया जाता है। दोस्तों, अगला जो टेक अपडेट निकल के आता है वो फायरफॉक्स से रिलेटेड है। दोस्तों, फायरफॉक्स में एक नया अपडेट आया है जिसके तहत अगर आप कोई भी क्राफ्ट वेबसाइट खोलेंगे तो उससे पहले ही आपको जानकारी मिल जाएगी। ऐसा होता है बहुत बार यारों कि मैं खोलता हूँ कुछ और वो वेबसाइट खुल जाती है, धड़क 3-4 पेज खुल जाते हैं। तो दोस्तों, वो पहले ही आपको जानकारी दे देगी और आपको डाटा हैक होने से भी बचा लेगा। अगला जो अपडेट निकल के आता है वो ये है कि हाल ही में एक बूम लाउड साउंड सुना गया जिसकी गूंज पूरे वर्ल्ड में सुनी गई। और दोस्तों, ये माना जा रहा है कि ये साउंड उस तरह से जब रॉकेट लॉन्च होने से पहले होता है। तो दोस्तों, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई जादू आ गया। दोस्तों, तो अगला जो अपडेट निकल के आता है उमंग ऐप से रिलेटेड है। दोस्तों, कल पीएम मोदी ने एक नया ऐप जारी किया है जिसके तहत आप 150+ गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उसमें लगातार वैकेंसी निकलते रहेंगे और उसकी जानकारी आपको लगातार मिलती रहेगी। और इस ऐप को आप अपने आईफोन या एंड्रॉयड ऐप दोनों के जो स्टोर होते हैं, इसमें तो एंड्रॉयड में तो प्ले स्टोर होता है उसमें से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। आईफोन का जो आईफोन स्टोर होता है उसमें से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और बस आज का टेक्निक यहीं खत्म करते हैं। इसी तरह हमारे साथ प्यार बनाए रखिए और सपोर्ट करते रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।